बॉलीवुड अभिनेता गोविंदा को उनके ही रिवॉल्वर से गोली लग गई। घटना आज सुबह की है। अभिनेता को अंधेरी स्थित क्रिटिकल केयर अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। डॉक्टरों के मुताबिक अभिनेता की हालत स्थिर है। सूत्रों के अनुसार गोविंदा अपनी रिवॉल्वर साफ कर रहे थे और उसी दौरान मिस फायरिंग के चलते गोली लगी। मुंबई पुलिस ने उनकी रिवॉल्वर जब्त कर ली है। पुलिस ने बताया कि 60 वर्षीय गोविंदा घटना के समय अपने जुहू स्थित घर पर अकेले थे। वह एयरपोर्ट के लिए निकलने वाले थे। अधिकारियों ने बताया कि गोविंदा के पास एक लाइसेंसी रिवॉल्वर है। डीसीपी दीक्षित गिडाम ने बताया कि एक्टर के पैर से एक गोली निकाल ली गई है और वह खतरे से बाहर हैं। इस संबंध में कोई शिकायत दर्ज नहीं करवाई गई है, न मामले में कुछ संदिग्ध है। बताया जा रहा है कि गोली लगने के बाद एक्टर के पैर से काफी खून बह गया था। अस्पताल से जुड़े सूत्रों का कहना है कि शुरुआती उपचार के बाद गोविंदा अब खतरे से बाहर है। अस्पताल में एक्टर के साथ उनकी पत्नी सुनीता मौजूद है। गोविंदा कोलकाता में एक कार्यक्रम में हिस्सा लेने जाने वाले थे। अभिनेता के मैनेजर शशि सिन्हा ने यह जानकारी दी है। उनकी 6 बजे की फ्लाइट थी। उन्होंने बताया कि अलमारी में पिस्तौल रखते हुए मिस फायरिंग हुई और अभिनेता के घुटने के नीचे गोली लग गई।